अब हम नेक करेंगे। आज की वीडियो बनाते हैं। कोई प्रॉब्लम तो नहीं वीडियो से? नहीं। इसको यहाँ रखते हैं। ब्रीथ आउट। वेलकम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर जीतू मिश्रा। आज मेरे साथ में एक यंग लड़की हैं जो क्या करती हो आप अदिति? म्यूजिशियन। म्यूजिशियन। म्यूजिक किस कैटेगरी में? हिंदुस्तानी। हिंदुस्तानी म्यूजिक। हाँ। अच्छा, हिंदुस्तानी म्यूजिक सीख रहे हैं या सीख चुके हैं? सीख रहे हैं। कितना टाइम हो गया? अभी पीएचडी कर रही हूँ। पीएचडी यानी कि सिखा रहे होंगे, है ना? बच्चों को भी। तो ये मेरे पास में या देखने के लिए आई है कि कायरोप्रैक्टिक होता क्या है। तो इन्होंने कुछ तो देखा है, यहाँ पे कपिंग होता है, नीडलिंग होता है। तो ये देख के जा रही थी, तो मैंने कहा कि नहीं, मैं एडजस्टमेंट करके भेजता हूँ। जैसे म्यूजिक तो सुन सकते हैं और समझ सकते हैं, बट एडजस्टमेंट खुद करा के ही फील कर सकते हैं, राइट? तो स्टमक पे यहाँ पे लेटेंगे पहले, और मैं आपको एडजस्टमेंट फील कराता हूँ, और आप मुझे बताइए कोई दिक्कत तो है? नहीं। कोई पेन वेन? गर्दन वर्दन म्यूजिक गाते हो तो होता होगी थोड़ी बहुत? अभी तो पेन नहीं है। हाँ, कर इस तरफ था पेन। थोड़ा बहुत रहता है। हाँ, बैठे रहने से। स्टमक पे लेट जाओ। स्टमक पे। हाँ, नहीं नहीं नहीं, फेस इधर रखो, स्टमक पे उल्टा। हाँ। कहाँ रहते हो आप? नॉर्थ कैंपस। अच्छा, हॉस्टल में रहते हो? हाँ। कहाँ से हो आप? मैं बोकारो से हूँ। अच्छा, तो बोकारो के बच्चे तो बड़े ही आगे जाते हैं। तो वहाँ पे म्यूजिक का है कुछ? नहीं है? नहीं। बट थोड़ा बहुत तो होगा नहीं? हाँ, स्कूल्स में है। तो यहाँ पे एक चीज तो नजर आ रही है कि इसका कर्वेचर यहाँ पे चेंज हो रहा है। ये यहाँ पे है जो बोन होती है, हल्का सा आपको नहीं दिखता होगा, बट आपको टाइटनेस यहाँ पे फील होती होगी। तो बट ये हल्का सा हम बनना फॉरवर्ड होना चालू हो गया है ना? ब्रीथ आउट करेंगे। ब्रीथ आउट। ब्रीथ आउट। टर्न करेंगे मेरी तरफ। तो दिल्ली में कितना टाइम हो गया? 8 साल हो गए। 8 साल हो गए, नाइस। तो क्या बैचलर्स, ग्रेजुएशन, मास्टर सब यहीं से किया? कहाँ से? कॉलेज से। वाह यार, बस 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 रिलैक्स। कोई डर तो नहीं लग रहा? नहीं, पहली बार तो हाँ। उस तरफ। रिलैक्स, इजी। ब्रीथ आउट करेंगे, सीधा लेटेंगे, और गिरो मत। पैर सीधा करो, इजी। अब हम नेक करेंगे, इजी इजी। ओके, अब बैठ जाओ। अब उठ के बैठ के हाथ चला के देखो, फील करो कैसा लग रहा है। हाँ, ठीक लग रहा है। हाँ? हाँ। लाइटर? हाँ। गर्दन देखो। हाँ। टाइटनेस खुला, ये सारी टाइटनेस बेटर हुआ। हाँ। एक और चीज करते हैं, थोड़ा सेंटर में आओ, थोड़ा सा आगे जाओ। हाँ, हाथ सर के पीछे रखो, हाथ सर के पीछे रखो, और ये हाथ यहाँ तो ये टाइट करनी है, ठीक है? अब सांस छोड़ते हुए नीचे जाना है, बेंड करो फॉरवर्ड, सांस कमर से बेंड करेंगे, नीचे जाओ और फिर ऊपर आओ। इसी को हम 2 बार करेंगे। आप रिलैक्स करेंगे, सांस छोड़ते हुए नीचे और नीचे, वेरी गुड, और ऊपर। रिलैक्स। थैंक यू व्यूअर्स, थैंक्स फॉर वाचिंग अस। और आप भी लाइक कर लेना, ठीक है, और शेयर कर देना नॉर्थ कैंपस में। थैंक यू।